रहमान अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो दोस्तों? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर ऑफिशियल से होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कफ विद चेस्ट एंड बैक पेन के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। यानी दोस्तों, अगर किसी को खांसी के साथ चेस्ट में पेन है और उसके साथ बैक वाले हिस्से में पेन है, तो इसमें पेशेंट को कौन कौन सी सिचुएशन जो है ना वो देखने को मिल सकती है, कौन सी रीजन होती है जिसकी वजह से पेशेंट को खांसी के साथ चेस्ट में और बैक में एक दर्द का सिम्टम जो है ना वो देखने को मिल सकता है। और इसके बाद मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा जो कि पेशेंट को इस सिचुएशन से निकालने के लिए अपना बहुत ही अच्छा रोल प्ले करती है। दोस्तों, ये तमाम इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। मैं हूं डॉक्टर उमर और आपको अपने चैनल होम्योटेक में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, अगर किसी की कोई क्वेरी है या फिर अगर किसी ने कोई ट्रीटमेंट करवाना है तो वो नीचे मेरी ईमेल के ऊपर अपनी अलामत बताकर या फिर अपनी रिपोर्ट सेंड करके अपना ट्रीटमेंट करवा सकता है। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको कफ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा, उसके बाद मैं आपको कफ विद पेन चेस्ट एंड बैक के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा, उसके बाद मैं आपको इसकी रीजन के बारे में बताऊंगा, इसकी अलामत के बारे में बताऊंगा और लास्ट में मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा जो कि पेशेंट को इस सिचुएशन से निकालने के लिए बहुत ही अच्छा रोल प्ले करती हैं। इन दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको कफ के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूं। दोस्तों, कफ जिसे हम खांसी भी कहते हैं, ये एक साइन होता है। इन दोस्तों, ये एक डिजीज नहीं होती, ये एक साइन होता है दोस्तों, जो जिस्म के कुदरती दफाई निजाम का एक हिस्सा है। इन दोस्तों, ये एक ऐसा साइन है जो कि जिस्म के कुदरती दफाई निजाम का एक पार्ट होता है। दोस्तों, ये सांस की नाली से बलगम, जरासीम या फिर गैर जरूरी मवाद जैसे टॉक्सिन वगैरह को जिस्म से निकालने का एक अमल होता है। इन दोस्तों, जो कफ होता है ये एक साइन होता है, ये एक डिजीज नहीं होती। दोस्तों, इस कफ के जरिए हमारी जो सांस की नाली होती है इसके जरिए से बलगम, जरासीम या फिर गैर जरूरी मादे जिसे हम टॉक्सिन कहते हैं उसको जिस्म से निकालने का ये एक अमल होता है। दोस्तों, जो कफ होता है ये खुद एक डिजीज नहीं होती, बल्कि ये मुख्तलिफ डिजीज की कुछ अलामत जो है ना वो हो सकती है। इन दोस्तों, इस कंडीशन को हम कफ कहते हैं। अब दोस्तों, आपको कफ विद चेस्ट पेन एंड बैक पेन के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूं। इन दोस्तों, अगर किसी इंसान को खांसी के साथ चेस्ट में और बैक में एक पेन का सिम्टम जो है ना वो देखने को मिलता है, तो इसके पीछे कौन सी रीजन होती है और इस पेशेंट को कौन कौन सी अलामत जो है ना वो देखने को मिल सकती है। दोस्तों, अगर किसी खांसी के साथ सीने में और कमर में दर्द जो है ना, यानी पीठ में दर्द, आमतौर पर सांस की नाली में यानी फेफड़ों में इंफेक्शन या फिर चेस्ट के जो मसल्स होते हैं उनमें किसी किस्म की इन्फ्लामेशन या फिर इन्फेक्शन की वजह से दोस्तों ये जो अलामत होती है ये देखने को मिल सकती है। दोस्तों, ये जो दर्द होता है, ये जो पेन होता है, ये खांसी के दबाव या फिर सोजश या फिर इन्फेक्शन की वजह से जहां हो सकता है। इन दोस्तों, अगर किसी को कफ के साथ चेस्ट में पेन है और पीठ में पेन है तो ये दोस्तों किसी इन्फेक्शन की वजह से, किसी इन्फ्लामेशन की वजह से या फिर खांसी ज्यादा होने के बाद चेस्ट में एक दबाव की वजह से भी देखने को मिल सकता है। और उसके साथ अगर किसी को लंग्स में इन्फ्लामेशन है या लंग्स में इन्फेक्शन है तो या फिर चेस्ट के जो मसल्स हैं उनमें किसी किस्म की खराबी है तो इसकी वजह से पेशेंट को ये अलामत जो है ना वो देखने को मिल सकती है। तो सबसे पहले दोस्तों, मैं आपको इसकी रीजन के बारे में बताता हूँ कि वो कौन कौन सी रीजन होती है जिसकी वजह से पेशेंट को ये अलामत जो है ना वो देखने को मिल सकती है। तो सबसे पहले दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट अलामत पेशेंट को देखने को मिल सकती है वो होती है ब्रोंकाइटिस। इन दोस्तों, अगर किसी को फेफड़ों की नालियों में सोजश है तो ऐसे केस में पेशेंट को ये साइन जो है ना वो देखने को मिल सकता है। और उसके बाद दोस्तों, नेक्स्ट रीजन होती है वो होती है निमोनिया। इन दोस्तों, अगर किसी को फेफड़ों का इन्फेक्शन है तो ऐसे केस में पेशेंट को ये सिचुएशन में वो देखने को मिल सकती है। और उसके बाद दोस्तों, नेक्स्ट रीजन होती है वो होती है प्लेरेसी। दोस्तों, जिसमें जो फेफड़ों के जो इर्द गिर्द पर्दा होता है उसमें जो है ना एक इन्फ्लामेशन हो जाती है, एक इन्फेक्शन हो जाता है, उसकी वजह से पेशेंट को ये सिचुएशन जो है वो देखने को मिल सकती है। और उसके बाद दोस्तों, नेक्स्ट रीजन होती है वो होती है मसल स्ट्रेन। इन दोस्तों, अगर किसी को बार बार मसलसल कफ की वजह से जो सीने और पसलियों के मसल्स होते हैं उनमें किसी किस्म की खिंचावट है तो उसमें पेशेंट को ये सिचुएशन जो है ना वो देखने को मिल सकती है। और उसके बाद दोस्तों, नेक्स्ट रीजन होती है वो होती है अस्थमा। यानी अगर किसी को क्रोनिक लंग्स डिजीज है तो उसकी वजह से पेशेंट को ये सिचुएशन जो है ना वो देखने को मिल सकती है। और उसके बाद दोस्तों, नेक्स्ट रीजन होती है वो होती है क्रोनिक कफ के वजह से, यानी लंबे टाइम से खांसी की वजह से पेशेंट को ये सिचुएशन जो है ना वो देखने को मिल सकती है। और उसके बाद अगर किसी इंसान को लंग्स इन्फेक्शन है तो उसकी वजह से पेशेंट को ये सिचुएशन जो है ना वो देखने को मिल सकती है। और उसके बाद दोस्तों, नेक्स्ट रीजन होती है वो होती है ट्यूबरक्लोसिस। यानी दोस्तों, फेफड़ों के अगर किसी को ट्यूबरक्लोसिस है तो उसकी वजह से पेशेंट को ये सिचुएशन जो है ना देखने को मिल सकती है। और उसके बाद दोस्तों, अगर किसी को स्टमक रिलेटेड प्रॉब्लम है और मैदे का जो
एसिड है वो ऊपर गले वाली नाली की तो ऊपर आता है, तो उसकी वजह से पेशेंट को ये सिचुएशन जो है ना वो देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों ये चंद एक क्लियर रीजन थी जिसकी वजह से पेशेंट को कफ के साथ चेस्ट में और बैक में एक पेन का सिम्टम जो है वो देखने को मिल सकता है। तो आपको इसकी कुछ अलामत के बारे में बताता हूँ कि वो कौन कौन सी अलामत होती है जो कि पेशेंट को इस सिचुएशन में देखने को मिल सकती है। तो ऐसे केस में सबसे पहली मोस्ट इंपोर्टेंट अलामत पेशेंट को देखने को मिल सकती है वो होती है खुश्क या फिर बलगम वाली कफ, यानी पेशेंट को ड्राई कफ देखने को मिल सकती है या फिर स्पूटम के साथ कफ जो है ना वो देखने को मिल सकती है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट साइन जो पेशेंट को देखने को मिल सकता है वो होता है कि चेस्ट में एक दबाव या फिर एक जलन की सिम्टम जो है ना वो देखने को मिल सकता है, एक कमर में एक भारीपन जो है ना वो देखने को मिल सकता है, एक दर्द जो है ना वो देखने को मिल सकता है, और उसके साथ पेशेंट को सांस लेने में एक दिक्कत जो है ना वो देखने को मिल सकता है, सांस लेने में दुश्वारी जो है ना वो देखने को मिल सकती है, पेशेंट की फीवर या फिर वीकनेस जो है ना वो देखने को मिल सकती है, खांसी के दौरान जो है ना पसलियों में एक दर्द की सिचुएशन जो है ना वो देखने को मिल सकती है। तो इस तरह के साइन पेशेंट को जो कफ विद चेस्ट एंड बैक पेन की सिचुएशन में पेशेंट को देखने को मिल सकते हैं। अब मैं दोस्तों आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताता हूं जो कि ऐसी सिचुएशन से पेशेंट को निकालने के लिए बहुत ही अच्छा रोल प्ले करती है। दोस्तों इसमें सबसे पहली मोस्ट इंपोर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है वो है सेनिक्यूला। दोस्तों सेनिक्यूला ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब किसी इंसान को बहुत ज्यादा चेस्ट में और बैक में पेन देखने को मिलती है और उसके साथ जब पेशेंट कफ करता हो तो उसके साथ यूरिन जो है ना वो निकल जाता हो, ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन सेनिक्यूला बहुत अच्छा वर्क करती है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है वो है ओसिमम कैन। दोस्तों ओसिमम कैन ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब किसी इंसान को बहुत ज्यादा गहरी कफ जो है ना वो देखने को मिलती हो और उसके साथ पेशेंट को चेस्ट और बैक पेन का जो है देखने को मिलता हो, ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन ओसिमम कैन बहुत अच्छा वर्क करती है। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है वो है कैप्सिकम। दोस्तों कैप्सिकम ऐसे केस में बहुत ही अच्छा वर्क करती है जब पेशेंट को बहुत ऊंची आवाज में जो है ना वो कफ देखने को मिलती हो और कफ के साथ जो है ना वो एक स्मेल का साइन जो है ना वो देखने को मिलता हो, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन कैप्सिकम बहुत अच्छा वर्क करती है। दोस्तों इसके अलावा भी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि एज पर सिम्टम एज पर डायग्नोज के बाद रिकमेंड की जाती हैं जो कि कफ विद चेस्ट एंड बैक पेन के केस में पेशेंट को बहुत ही अच्छी तरीके से कवर अप करते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।